हेलो जुहार जय माँ समलेई बबिना यूट्यूबर चैनल के सबके स्वागत। मुई बबिना आओ मुई प्रियांशी आओ आपण मैंने केनता अछन। मुई तो भल अच्छे टिके ठंडा खासी हो जाइतिला मते भी तो मुई सेथे लगी भाबली कि गुटे काढ़ा बनाबाटा केंतिगिरी हेसी जे मुई रेसिपी बनामी आ आपण मानकर संगे शेयर करमी। तो आजिर वीडियोटा हैला आमे आउ एहेते तो कोरोना जेन चलीचे समस्त घर माने तो मैंने फैमिली फ्रेंड्स रिलेटिव्स किए ना किए तो कोरोना पॉजिटिव हो जाउथबे तो समस्ते तमाने ये जिनिसटा जानबार कथा घर ही आमर तमाने केंतिकरी बनामा। तो चलून आउ देखुन एटा बहुत ही सिंपल है घरे ही आमर जिनिस माने ही थिसी बट आमे टिके तमाने आलसिया हो जाइकरी बनाबा ले कधेसु प्राय लोकर कथा में कहूचे। आउ होममेड काढ़ा बनाले बहुत ही भल है जे रेडीमेड पाउडर मिलूचे ताके फुटे देकी पीले हेते तमाने काम नहीं करे करबा मुझे नहीं कहबा जे काम नहीं करे बोली बट काम करबा किंतु हेते को तमाने इफेक्टिव नहीं हुए मोर कहबार माने। तो चलून इथर लगे बेसी किसी जिनिस दरकार नहीं आमर घरे रोजाना जिनिस यूज करते मिली जाऊे। आमला जूस तो एबे शंकरी घर मान के थिबा में भी आउ विटामिन सी लगी इटा बहुत दरकार आ समस्ते पीबार कथा। आउ एबे जेन कोरोना जेन हिसाब रे फैलिलान तो निहाती सकालू गरम पानी करी गुटे चम्मच आमला जूस पकईकी समस्ते पीवा के चेष्टा करबे। इटा अदा खंडे मुई नहींचे ग्रिल कर देइचे तमाने चॉप कर देइचे दालचीनी 2 खंड इलाची गुटे और इटा तुलसी पत्र धुई देइचे तुली आनिकरी इथरे गुड़ अच्छे इथरे जुआणी रखीचे इथरे मैं काला तमाने गोलमरीच पाउडर बनेकरी रखीचे होममेड इटा भी तमाने किल्ला पैकेट वाला नुहे इटा देले बेसी इफेक्टिव किल्ला पैकेट मार्केट जेनटा मिलसी देखबे सेटा बेसी राग नहीं करे आ इथरे काला नमक अच्छे आउ एतकी ही जिनिस दरकार पानी नहीं जिबे आउ गोटे सस्पेंस दरकार तमाने गरम करबा लगी आउ चलन प्रोसेसटा स्टार्ट होला सस्पेंस नहीं जिमा आउ गैस जोले दमा आउ जेतकी लोक लगे आपण माने घरे बनाबा लई चाहूछु मैं गैस आंच कमे देली मनेकर आपनकर गुटे जन पीबार अच्छे तो 2 कप पानी देबे गुटे कप पानी सुखी जिबा मुई एक्चुअली आमे 2 जन पीमु तो 2 कप हेकरी 2 कप हमको रखबार अच्छे तो इथरे हमको किते कप पानी देबा के पड़ो मैं 4 कप पानी देमी तो 2 कप पानी उबलिकरी सुखबार अच्छे सुखले ही से काढ़ाटा तमाने काम आसबा। तो अबे आमे 2 कप ही बनाबार अच्छे तो मैं 4 कप पानी नेली आपन को जदि गुटे कप बनाबार अच्छे तो आपण माने 2 कप पानी नेबे गुटे कप के पूरा उबले की सुखाबार अच्छे हमको। तो एबे का आमे का करमा पानीटा टिके फुटी जिबा तो वेट करमा टिके ढक्कन ढाकी दमा जेंता कि जल्दी फुटी जिबा पानी गरम हेले ही आमे बाकी सब जिनिस इथरे पकामा। बहुत ही सिंपल है जिनिस इटा करबाटा काढ़ा बनाबाटा किसी भी टेंशन नहीं न खाली एतकी जे आमे जहाँ कदरू थुसु बोली घर मान के नहीं बनू नाले इटा बहुत ही सिंपल है बनाबाटा देखुन। आउ एबे का जन हिसाब रे कोरोना स्प्रेड कलान आउ शंकरी घर मान के ठंडा खासी जुखाम लगी आउ इटा देखबे इंता काढ़ा पीले आमर जेन गला रे खिसखिस एसी कि गला दर्द होउतबा बेले कि खासी भी छुआ मान के होउतबा बेले इटा पीबा के देबार कथा। आउ देखुन मोर झियो इन बसी जे वेट करी काढ़ा पीमी बोली बट ताहा के पसंद नहीं पीबू कि नहीं आज थोड़ा सा पिएगी देखले ना फ्रेंड्स जे ताहा के टिके भी पसंद नहीं काढ़ा पीबाटा ताहा के काढ़ा पसंद चिप्स पसंद फ्रेंच फ्राइज पसंद ये सब जिनस पसंद ये मो झियो बोली नहीं सबकर घरे एंता ही छुआ मैंने थे जेन मान को पसंद नहीं बट आमे एज ए पेरेंट क्या करमा ताहाकू जबरदस्ती पियावा के पड़वा जबरदस्ती माने किसी भी लांच दे देमा कि नहीं बेटा तू इटा टिके पी साले आर काना देमा नहीं बेटा तू इटा पी साले चॉकलेट देमी कि काना एंती जदी कहिकरी आमे छुआ मान के ठंडा करके भी जदी टिके इफेक्टिव है देखुन ताती गलानो फुटी गलानो एबे दालचीनी के मुई टिके टुकड़ा करी पके देमी आउ अदा पके देमा आउ जेन गोलमरीच पाउडर में कही दूचे ये बहुत कम पकाबे ना बहुत ही तमाने मिर्ची भलिया लागबा छुआ माने पी ना पारन आ बड़ मान कले जदी करबे बेले 2 चम्मच दे पारबे आमे माने सेटा पी पारमा आउ छुआ माने जदी पीबार थिबा बेले कम देबे। जुआणी गुटे चम्मच पकाली इटा मुई आउ तुलसी पत्र 7 रु 8 इटा आनिथिली पके देमा जस्ट टिके टिके घाटला बोलिया करमा केनता होउछे जे
आउ आमला जूस जे नहीं 2 चम्मच नहीं जेहेतु 2 कप बनाऊे बोली मुझे 2 चम्मच नहीं आपण मैंने जब गोटे कप बनाबे तो 1 चम्मच देले काफी है। एबे का हमें काला नमक देदमा। काला नमक जेहेतु मोर पाखे इन तो डबा नहीं टे स्प्रिंकलिंग वाला अच्छे तो मैं इतने झाड़ी देकरी 2 कप रे जितकी लागबा सेतकी दउचे। हाफ चम्मच 2 चम्मच लागबा। एबे जेंता उबलुचे गैस रो आँच कम कर देबे नहले का बा उपली जिबा आ उपली गले भल नहीं लगे गैस खराब हो जाए आपण मान तो जिते बेले एंता फुटी जावा टिके आँच कम कर देमा। आउ देखुन एटा गुड़ मुई आनछे आज ही किनिके आनी तो गुड़ चामचे देदेमा छुआ मान को टिके भल लागबा बोली आ गुड़ देले भी बहुत आमर देह मान कले भल। तुलसीटा आम अदाटा कले खाएबा खास कफ ये सब के ये करसी कासी से लगे आम अदा यूज करू थई। आ सब जिनिस जहाँ भी आम इथरे यूज कला जेनटा कि मिंट तमाने आमर तुलसी पत्ता है अजवाइन देले आमर तमाने हजम खाद्य हजम हो पारसी। एसिडिटी प्रॉब्लम थिले एसिडिटी पळै जिबा सेथि लागि आमे जुआणी देला आउ दालचीनी देले भी तमाने कफटा के मार देसी। आउ इटा इलायची गुट्टे सॉरी हमको इटा 5 रू 5 मिनिट ऊपरे फुटाबा के पड़वा उबिल्ला ना 5 मिनिट फोटे फुकाले तो उबलाले एटा जेन 4 कप थिला 4 कप रु हमर 1.5 कप पानी 1.5 रू 2 कप पानी कमी जिबा। बास्ना बहुत भल आसुचे काढ़ार तमाने जेन येटा। आउ फ्रेंड्स आपण माने भी एंती करी घरे बनै करी पिउन तमाने बिल्कुल भी आलसी ना होन तमाने इटा बनावा लगी इवनिंग टाइम हो या मॉर्निंग टाइम हो चा पीबार अपेक्षा इटा पीले बहुत ही आमर हेल्थ रो लगी इफेक्टिव है। आउ भल भी लागबा आपण माने वंस मोर वीडियोटा देखि करी बनै करी घरे ट्राए करूँ वंस थरे बनी करी पीबा खासी जदि नहीं ठीक लागला बेले मते कहबे कमेंट बॉक्स रे कमेंट करबे। टिके टिके जस्ट मैं घाटी दउचे एथि लागि जे उपिलबानी बोली। आपण मानकर घरे आउ भी जहाँ चीज थिबा तमाने दे पारबे लवंग लौंग देले भी आउ टिके भल जेहेतु मोर पाखे लौंग नाई थई तो मुई सेटा नाई दे सेते ले कहि दउचे लौंग आपण माने दे पारबे लवंगटा देले सेटा बढ़िया तमाने गोटे मिंट फ्लेवर आसकी भल लागसी मुंह के वासना आसी तो आपण माने लौंग दे पारबे। प्रथमे आम ये 2 मिनिट फुटाला पानी फुटला सबू जिनिस देदेला आफ्टर दैट इटा के 6 रू 7 मिनिट उपरे हमको फुटाबा के पड़वा। देखुन मोटा कमी कमी आसला न बोल रे देखि पारुथबे जेतकी इटा उबिलबा का हबा कि हमर जन अदा तुलसी जुआणी आउ दालचीनी इलायची गुड़ आउ जेन आमला जूस देइतला सबुरा मिक्स हे के भल से ये हबा आउ सेति जेन रसटा बाहरबा सेटा हमर देह लागि बहुत ही भल है। हेति लगी मैं कहूँ भल से फुटाबार अच्छे हमको यहाँ जेनता कि सेतार 2 कप पानी आमर सुखी जिबा। देखुन 7 रू 8 मिनिट हो गला न आउ मोटा 2 कप खंडे ऊपरे गैस बंद कर दमा बंद कर दे कि ताके 2टा कप रे नहीं जिमे मुई। देखुन आउ छुआ माने तो इतने गरम गरम पी नहीं पारन तो छुआ मान को टिके कर नॉर्मल ठंडा हेले पीबा के देबे। तो देखुन पूरा ब्लैक दिशुचे आउ इथरे इतर बास्ना भल आसुचे इटा टिके गरम गरम पीले भल
आपण मन के मोरी वीडियोटा केनता लागला जे निश्चय कमेंट करके जणाबे आउ नुआ करी मोर चैनल के आसुछन तो प्लीज सब्सक्राइब करी दउन तो कि सब्सक्राइब कर देला आपन को नुआ नुआ वीडियो रो नोटिफिकेशन पले आसबा। आउ गोटे कथा जेन आपण मन को जदी किछि भी नुआ रेसिपी जानबार अछि कि पुराना रेसिपी जानबार अछि तो मते कमेंट बॉक्स रे कमेंट करूँ तो मुई से ऊपर वीडियो बनामी। जुहार जय मां समले। आउ एंता काढ़ा बनै करी घर लोक पीबा के दउन कोरोना टाइम रे तो समकरी दीपा भल रहबा भगवान करूँ समले समस्त को खुशी रे रखि थाउन। आ ई विपदटा केंति करी हमर देश रु जल्दी से पलै जाओ बोली सेटा मुई चाहूचे समस्त को ले कहूचे। जुहार जय मां समले।